रेकर्ड करिछि डबल इंजिन ओडिशा को महिला हिंसार हब सजाइछि। लगातार 2 दिन रे 2टी अमानवीय घटना। खोर्धा मेडिकल रु नाबालिका को अपहरण करि नै दुष्कर्म करागला। भद्रक रे मार मृत्यु परे किस्ती टंका पाई जने युवती को गाँ दांडरे माड़ मरा हैला। एमिति आम राज्यर आईन श्रृंखला कौन ये ही बीजेपी देखाइथिबा महिला विकासर चित्र। एते सबु पर भी काहेकि चुप महिला विकास मंत्री प्रभाती परिडा। अरे जेउ शासन व्यवस्था रे खोद मुख्यमंत्री जने गांडू से सरकार ठू आउ कोन बा आशा करा जिवो। सतरे एमानकु भोट देई ओडिशा आज पस्ताउछि।